फाइनली केक कट हो चुका है, अब टाइम आ चुका है गाड़ी को रिवील करने का। चलो चलो अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो गाइस ये हमारी न्यू ब्लैक थार, देखो भाई क्या मस्त लग रही है। बात तो सही है भाई क्या लग रही है यार ब्लैक कलर की। गाइस इसका लोगो देखो, न्यू वाला लोगो है इसमें। अब मेरे पास 2 थार हो चुके हैं, रेड भी और ब्लैक भी। अब मस्त लेके चलेंगे दोनों थार को। लेकिन गाइस ये है डीजल मैनुअल, ये ऑटोमेटिक नहीं है। ये देखो इसमें गियर है, ऑटोमेटिक नहीं है। भाई ये समस्या है क्या बोलने का।